आपको बता दें, होली की तैयारियां हर तरफ शुरू हो चुकी है। बाजारों में होली खेलने के सभी सामान उपलब्ध हो चुके हैं। हर कोई होली मनाने के लिए उत्साहित है, लेकिन बिना रंग के हम होली की कल्पना भी नहीं कर सकते। और मार्केट में मौजूद रंगों में इतने केमिकल पाए जाते हैं जो कि हमारे आँखों और त्वचा के लिए बहुत हानिकारक होते हैं। इसलिए आज हम आपको रंग बनाने की कुछ विधि बताने जा रहे हैं, जिससे आप खुद ही नेचुरल तरीके से रंग बना सकते हैं, जो कि देखने में आकर्षक और चटकीले होते हैं, जिससे आपको कोई नुकसान भी नहीं होगा और आप होली का मज़ा बहुत अच्छे से उठा सकते हैं। तो चलिए आपको बता दें कि कैसे बनाने हैं आपको प्राकृतिक रंग। आप सूखे लाल चंदन का इस्तेमाल गुलाल के रूप में कर सकते हैं। यह त्वचा के लिए बहुत अच्छा होता है। साथ ही 2 छोटे चम्मच लाल चंदन पाउडर को 5 लीटर पानी में डालकर उबालें। इसमें 20 लीटर पानी को डालें। अनार के छिलकों को पानी में उबालकर भी आप लाल रंग बना सकते हैं। आगे आपको बताएं तो हरे रंग के लिए आप सूखी मेहंदी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे बालों पर लगाने से फ़ायदा होगा। साथ ही गुलमोहर की पत्तियों को सुखाकर पीस लें। इससे भी आपको हरा प्राकृतिक रंग मिलता है। चुकंदर को पीस के इसे पानी में मिला लें। इससे आपको गुलाबी रंग मिलेगा। वहीं आप नीले रंग के लिए जामुन को बारीक से पीस लें और पानी में मिला लें। इसके अलावा पलाश के फूलों को रात भर भिगाकर बहुत ही सुंदर नारंगी रंग बना सकते हैं। पलाश के फूलों के रंग से होली खेलना पारंपरिक माना गया है, तो इस बार होली में आप भी ऐसे प्राकृतिक रंग बना सकते हैं और मार्केट में उपलब्ध केमिकल वाले रंगों के दुष्परिणाम से बच सकते हैं। क्यूरेन आयुर्वेदा से आरती की रिपोर्ट।